ये ऑल्टो है, 2018 की मॉडल है। इस गाड़ी में प्रॉब्लम आ रहा है, गाड़ी चलते चलते ठोकर पर बंद हो जा रही है। गाड़ी में इंजन में बहुत हैंकिंग है और मिसिंग है। इसको हम देखते हैं, फॉल्ट को डायग्नोस किए हैं कि इसको थ्रॉटल बॉडी में इतना माटी आ गया है, इतना माटी आ गया है। इसके लिए पूरा ये सब हो रहा है, पूरा माटी आ गया है। इलेक्ट्रॉनिक थ्रॉटल बॉडी है, इसको हम सर्विस करते हैं। इसमें ये अपना मिसिंग होता है, ये सब फॉल्ट क्लियर होता है। और साथ में अपने स्पार्क प्लग है, इसको तीनों नया डाल देते हैं। अपने गाड़ी में पिकअप का इशू हो या मिसिंग का हो, ये अपना स्पार्क प्लग कितना मस्त काम किया है, पूरा साफ़ हुआ है। नेक्स्ट वीडियो में हम डालते हैं सर्विस करके।